हेलो व्यूअर्स, स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं और दुआ करता हूं इंशाअल्लाह आप सब अच्छे होंगे। वी हैव वेलकम बैक टू माय चैनल एल्प्स एकेडमी। हमारा वोवल ई का चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। नाउ वी हैव टू स्टार्ट वोवल नंबर 3 आई। वोवल्स क्या होते हैं? मात्राएं होती हैं। हमारा भी मेन फोकस जो है इनके साउंड्स के ऊपर है ताकि हमें आसानी से पढ़ना आ जाए। उसके बाद आगे और भी चैप्टर्स इंशाल्लाह कराएंगे। नाउ वी स्टार्ट विदाउट वेस्टिंग टाइम। साउंड ऑफ वोवेल आई, ये छोटी ई का काम करता है। छोटी ई आई का साउंड ऐसा होता है जैसे फौरन लो दबा दे किसी चीज को, हमने फौरन बंद कर दिया। आई का जो साउंड होता है हमारा, देखिए कैसे, देखें आई एन, आई लिया हमने, ना लिया, इन दबा दिया, इन क्या हो गया? इन। इस तरह आई टी यानी कि टा, इट आई का साउंड। आई एफ, आई यानी कि छोटी ई फा, इफ। आई यानी कि छोटी ई का, इक। आई एम छोटी ई म पा, इम्प। इस तरीके से ये आई एन के छोटी ई नो का, इंक। आई एल एम इल्म। आई आर के इर्क। आई डबल एल इल। आई हमारा छोटा ई का काम करेगा। बहुत सारे वर्ड्स हमारे बन जाएंगे। हमने अभी स्टार्टिंग में क्या लिखा? जो वर्ड्स आई से स्टार्ट होते हैं उसका हमने कॉन्सोनेंट यूज करा। हमने बताया आवाज कैसे होती आएगी। अब आई से पहले भी कॉन्सोनेंट आता है। कैसे? देखिए इधर, ये आई एन है, हमने लिखा एस आई एन यानी कि सा में छोटी की मात्रा है, सी नो, सिन। इस तरीके से सिन, ये हमारा साउंड हो गया सिन। आई जो वोवेल है हमारा, ये अपनी साउंड एस में देगा। इससे पहले जो कॉन्सोनेंट है तो ये हमारा सी हो जाएगा। फिर ना अंदर लिया, सिन गुना। अभी वर्ड तो नहीं कराना है हमें, भैया साउंड के ऊपर है, सिन। इस तरह हम इसको बदलते रहे। रा आ यानी कि आर, तो क्या हो गया? रिन साउंड आता ना, रिन। इस तरीके से हमने ये एन हटा दिया, कॉन्सोनेंट कुछ और लगा दिया। रा आई बी, क्या हो गया? ये रिब। इस तरीके से हमने बा लगा दिया तो क्या हो गया हमारा? ये बिब। इस तरीके से हम अपने वर्ड बदलते रहेंगे। जैसे एच आई लगाया हमने तो क्या हो गया? ये हिज। हाँ, इस तरीके से का, किन। ठीक है, टा टी यानी कि टी जो है वो टा का काम करेगा। आई टी और आई का साउंड टी में गया, टी ना, तो क्या हो गया हमारा? ये टिन। क्या हो गया? टिन। हमने टी हटाया, डब्ल्यू लगाया, डब्ल्यू यानी कि वाह, तो क्या हो गया हमारा? विन, जीतना, विन। इससे हमारे साउंड बदलते रहेंगे। जैसे कि ये हमने लिखा, क्या हो गया? ये आई एस में गया, सी टा, सिट। इस तरीके से बी लगा दे तो क्या हो जाएगा? बा लगाएंगे तो बा का साउंड बी यानी कि बा, बिट। इस तरह साउंड बदलते रहेंगे। जैसे कि एन ना, एन आई, बी लगाया हमने, क्या हो गया? निब। अब ये कॉन्सोनेंट है, कॉन्सोनेंट, ये आई का साउंड, वोवेल का साउंड जो कॉन्सोनेंट में चला जाएगा। अब जैसे कि कभी कभार जैसे कि ये टी और एच दो कॉन्सोनेंट है, एक ही पड़ जाएंगे, दा पड़ा जाएगा, ये दा का साउंड करेगा। आई लगाया हमने तो क्या हो गया? ये दिस, दा छोटी मात्रा दी सा, दिस। इस तरीके से जैसे कि ये देखिए फा, पीएच फा का साउंड करता है तो क्या हो गया हमारा? ये फिर। क्या हो गया? फिर। जैसे कि शाह हो गया, एस एच शाह, तो क्या हो गया? ये शिन। ये सी एच चा का काम करता है तो क्या हो गया? ये आई का साउंड गया चा में, तो क्या हो गया हमारा? ये चिन, थोड़ी चिन। तो इस तरह हमारे वर्ड जो है बदलते रहेंगे। कभी कभार आगे दो साउंड आएंगे, जैसे शाह को बाद में ले आगे, जैसे कि ये हमारा क्या हो जाएगा? फिश। ये छोटे का फिश हो गया हमारा ये। इस तरीके से बहुत सारे वर्ड हमारे बन जाएंगे। जैसे कि आर आई एस एच हम इस तरह लिख दें तो क्या हो जाएगा हमारा? रिश। हमारे साउंड चेंज होते रहेंगे। जैसे कि अब कभी बार क्या होता है, जैसे कि दो हमारे कॉन्सोनेंट हैं, अलग अलग हैं। अभी क्या पढ़ेंगे हम? ट्रिम। ये रा आई एम, ये रिम हो गया, लेकिन ये रा अलग है और ये कॉन्सोनेंट अलग है। तो टा को जब दो कॉन्सोनेंट आते हैं तो एक क्या हो जाता है? हल्का सा छोटे का साउंड, ट्रिम। क्या होगा? ट्रिम। इस तरीके से जैसे कि, लेकिन हाँ अगर एस होगा तो एस में चेंजिंग होती है। कैसे? देखिए आप, जैसे कि किन होता है, ये किन है ना, हमने एस लगा दिया तो ये क्या हो जाएगा हमारा? स्किन। एस का साउंड हम आपको बताएंगे। एस जो है साउंड क्या बदलता है,
वो आपको आगे बताएंगे छोटे क्लिप के अंदर। तो ये क्या हो गया हमारा स्किन, एस को इस पढ़ेंगे स्किन। इस तरीके से हमारे जैसे यहां पर देखिए ट्विन, यहां पर भी टी अलग साउंड कर रहा है, ट्विन, जैसे ट्विंस होता है ना, तो ट्विन हो गया हमारा ये। इस तरीके से हमारे आई के साउंड बनते रहेंगे। अब देखें हम मिसाल के तौर पर देखें आप, ये क्या है, ड्रिंक, डी को डी पढ़ेंगे डी, ड्रिंक। जैसे कि एस लगाया हमने, सिंक, इसको मैंने बदल दिया, सा आई एन सिन होता है तो जी लगाया, सिंग। जैसे कि इधर देखें, ये क्या हो गया, रिंग। अब इस तरीके से हमने बी लगाया और आगे क्या लिखा, ये इस तरीके से। अब यहां दो कॉन्सोनेंट है हमारे, तो बी को बी, बा को हल्का तो बी, ब्रिंग, लाना, ब्रिंग। इस चीज हम आपकी प्रैक्टिस करते रहे, बहुत सारे वर्ड्स आई के साउंड के बन जाएंगे हमारे। और आई का ये हमारा शॉर्ट साउंड है, क्या है, शॉर्ट साउंड है आई का हमारा। आई अपना साउंड चेंज करता है और इसके आगे एक दो साउंड और है, और नेक्स्ट क्लिप में आपको हम बताएंगे। क्लिप बहुत लंबी हो जाएगी, वर्ड आप प्रैक्टिस करते रहे, वर्ड्स बनाते रहे, बहुत सारे वर्ड्स बन जाएंगे। देखें इधर मैं कुछ लिख देता हूं आपको, फिर भी ये देखें, एक लिंक होता है, एक भी लगाया तो बिलिंक हो जाता है, बिलिंक। इस तरीके से भी होता है ना, आंखें भी बार बार होती हैं, उसको भी बिलिंक हो रहा है, बिलिंक हो रही है। इस तरीके से ड्रिंक, बिलिंक, बहुत सारे बन जाएंगे, मिल्क, इस तरह काफी वर्ड हमारे बन जाएंगे आई के। तो आज हमने सीखा कि आई का साउंड जो होता है वो छोटे ई का साउंड करता है, और आई के साउंड को हम बहुत जल्दी से आवाज निकालते हैं, जिसे जल्दी से काम करते हैं ना, फट ये बिल्कुल भिज जाता है। इस तरीके आई का साउंड। आई थिंक इट हैज बीन क्लियर। हमारी कोशिश यही है कि छोटी क्लिप के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आपको दें। और अभी अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे साथ वीडियो में बने रहने के लिए आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको शेयर करें, एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। थैंक यू।